हाय गाइस। आज हम बात करने वाले हैं खांसी के एक सिरप के बारे में जो कि बहुत ही कारगर यह सिरप है। तो गाइस हम बात करेंगे बायोकॉफ मिंट के बारे में। ये सिरप है जो कि बायोकॉफ मिंट के नाम से आता है, देख सकते हैं। इसका नाम है बायोकॉफ मिंट। इसका दाम है 124 रुपया। अगर आप रिटेलर से लेते हैं तो 124 लगेगा। अगर आप होलसेल से लेते हैं तो मुश्किल से आपको ज़्यादा से ज़्यादा 50 रुपये में मिल जाएगा। तो अगर आपको खांसी नहीं ठीक हो रहा है तो एक बार इस सिरप का आप ज़रूर यूज़ करें, जिससे आपको खांसी ठीक हो सकता है। हाँ, अगर आपको एलर्जी है तो इसके साथ ओमनाकोटिन 20 mg ले सकते हैं। अगर आपका टॉन्सिल बढ़ गया है तो इसके साथ सुप्रीम DS टैबलेट आता है, वो ले सकते हैं। गुजरात में यह दवा का निर्माण हुआ है। हालांकि ये बायोकॉफ मिंट सिरप जो है बहुत ही कारगर है, बहुत ही बढ़िया काम करता है खांसी में। तो हम गाइस, यदि आपको खांसी नहीं ठीक हो रहा है तो एक बार अवश्य आप इस सिरप का इस्तेमाल करें। बहुत अधिक आप दवा ले चुके, बहुत अधिक दवा खा चुके, फिर भी खांसी आपको नहीं ठीक हो रहा है तो बायोकॉफ मोन्टिना एल ओमनाकोटिन एजिथ्रोमाइसिन ये दवा आप अवश्य लें। एक गोली पर डे, आपको बहुत जल्द खांसी ठीक हो जाएगा। मान के चले 1 से 2 दिन में आपको बिल्कुल आराम मिल जाएगा।